नमस्कार मेरे प्यारे मित्र, ये एक्सल 100BS6 की गाड़ी है और इसका पूरा इंजन हम खोले हैं। बहुत ही ज़्यादा साउंड कर रहा था। तो ये मेरा दोस्त दुकान है, देख सकते हैं प्रताप ऑटो। तो चलिए आपको दिखाते हैं अंदर का गाड़ी का इंजन के हाल। तो इसका दोस्तों क्रेंक से बहुत ही ज़्यादा साउंड कर रहा था, क्योंकि देख सकते हैं क्रेंक का रॉड कितना हिल रहा है। ये रॉड खराब होने से बहुत ही ज़्यादा क्रेंक से साउंड आ रहा था और धुआं भी मार रहा था। इसके लिए सब चेंज होगा। एक क्लच कोटरा देख सकते हैं पूरी तरह से गड्ढा हो गया है, जिसके कारण से पिकअप में प्रॉब्लम कर रहा था। तो इसके साथ क्लच को भी चेंज कर देंगे ताकि पिकअप बढ़ जाएगा। और इसका बोर होगा दोस्तों ब्लॉक। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें।